So the drugs used in diarrhea. Today we are going to deal with the topic of drugs used in diarrhea. Basically, most of the antidiarrheal drugs acts by diminishing the intestinal motility or by absorbing excess water from the gut, thus making the feces more solid. So basically, जो भी एंटी डायरियल ड्रग्स होते हैं वट दे डू एंड वट इज देयर मोड ऑफ एक्शन, दे डिमिनिश द इंटेस्टाइनल मोटिलिटी, जो पेरिस्टाल्सिस मोमेंट है उसको थोड़ा कम कर देते हैं या फिर एकदम ही बंद कर देते हैं फॉर अ टाइम बीइंग, एंड एब्जॉर्ब्स, और इसके साथ साथ अलॉन्ग विद डिमिनिशिंग द इंटेस्टाइनल मोटिलिटी वट दे डू दे absorbs excess water from the gut and makes the feces more solid. And this is how this antidiarrheal medications work. So drugs which are used in as antidiarrheal are opioid drugs. These drugs increases the tone. Tone, which means these drugs increases the strength of the gut, but what they do, they reduce the peristalsis movement. By increasing the strength of the gut means they access the gut to absorb more and more water and reduces the peristalsis movement of the gut. Okay, the most commonly used is codeine phosphate. जो opioid drugs में जो सबसे ज्यादा use होता है वो codeine है, CODEIN, codeine phosphate. ये इसका dose दिया जाता है 30 to 60 mg 3 to 4 times a day orally. Okay, codeine phosphate is given 30 to 60 mg दिया जाता है और 3 to 4 times in a day and it is given orally. Okay, ओरली दिया जाता है ये ड्रग्स. नेक्स्ट इज इन प्लेस ऑफ ओपियोइड, ओपियम और मॉर्फिन कैन ऑल्सो बी यूज एज एंटी डायरियल ड्रग्स. And these drugs, opioid drugs, these drugs are non-infective. They don't cause any harm to the GI tract. Okay, so they are non-harmful drugs. So they can be given very easily to a patient. So next is anticholinergic drugs. Next drugs which is used as antidiarrheal drugs are anticholinergic. Again, what these drugs, anticholinergic drugs are also, what they are doing, they are reducing the motility and secretion of the gut. Along with reducing the motility, that is the peristalsis movement of the gut, they are reducing secretion also. And when secretion is reduced, what will happen? The stool will automatically convert, will be more solid. The feces will all automatically become more solid. Most commonly used anticholinergic drugs for diarrhea is atropine. So atropine is also used as antidiarrheal drugs. It has also antidiarrheal effect. Next drugs is diphenoxylate. Diphenoxylate. DIPHENOXYLATE, diphenoxylate. These diphenoxylate drugs is always used with, they are not given single-handedly, means they are not given alone. They are always given
along with atropine. Okay, along with atropine, this is given. And they are given orally. Next drugs is loperamide, Loperamide. Loperamide. This drugs is given 2 to 4 mg 3 times daily. This is also one of the derivative of opioid drugs. Okay. This loperamide drugs is also one of the form or derivative of opioid drugs. These antidiarrheal drugs, all these antidiarrheal drugs, those like opioid drugs, anticholinergic, diphenoxylate, loperamide, these all drugs provide only symptomatic relief and not cure the cause. So these are the drugs which can only give symptomatic relief, means for a time being they will provide relief if there is not a causative agent behind the diarrhea. Okay, if there is no infection or any other bacterial infection or any fungal infection or any sort of infection is not there, then only these can cure the patient. Whereas if this diarrhea is due to any sort of infection, GI infection, then antibiotic, antimicrobial drugs are being suggested. Okay, so these drugs only provide symptomatic relief and they are not treating the causative agent. So that's why these are only used in ineffective diarrhea. Okay, means in case of non-effective diarrhea or non-infective diarrhea, then only these drugs should be used. If the diarrhea is because of any sort of disturbance in peristalsis movement, then only this sort of drug should be given. Otherwise, antibiotics is also prescribed. And most of the time, these drugs are given in the case after anal surgery, sometimes after anal surgery or after colostomy also, these drugs are given because due to anal surgery or due to colostomy, the peristalsis movement also get affected, which affects the absorption rate also and leads to diarrhea, can lead to diarrhea. And sometimes this anal surgery and colostomy, most of the time anal surgery and colostomy leads to constipation, but sometimes you can say as an exception, there the side effect of these surgeries or these are diarrhea also. So at that time we can give opioid drugs and anticholinergic, these sort of drugs. These are non-effective drugs, non-infective drugs. These medicines can also be given in infective diarrhea also, but along with antibiotics. Okay, these can also be given in infective diarrhea, but not alone, not single-handedly. There should be the combination of antibiotics and non-infective diarrheal medications. Infective diarrhea must be treated by specific or non-specific antimicrobial drugs. इन्फेक्टिव डायरिया मीन्स किसी तरह की इन्फेक्शन की वजह से अगर डायरिया हो रहा है तो उसको कैसे ट्रीट करना चाहिए. जो उसका हम उसको सबसे पहले तो कॉजिटिव एजेंट का पता लगाएंगे. ओके, स्टूल एग्जामिनेशन इज अ वेरी गुड वे एंड अ वेरी इजी एंड कॉस्ट इफेक्टिव ऑल्सो. ठीक है, ज्यादा खर्चा भी नहीं होता उसमें और बहुत इजी मेथड है माइक्रोब्स का पता लगाने का कि किस वजह से डायरिया हो रहा है, कौन सा इन्फेक्टिव
एजेंट है या ऑर्गेनिज्म, कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो कि डायरिया कॉज कर रहा है, तो उसका पता लगाएंगे एंड आफ्टर दैट बेस्ड ऑन दैट वी विल गिव द मेडिकेशन एंटीबायोटिक्स. ओके. और जो डिहाइड्रेशन विच इज एसोसिएटेड विद डायरिया, डायरिया की वजह से जो डिहाइड्रेशन होता है उसको हम कैसे ट्रीट करेंगे, उसके लिए हम करेंगे कि अप्रोप्रिएट फ्लूइड देना है और इलेक्ट्रोलाइट देना है. ओके. आपको अगर पेशेंट इज केपेबल ऑफ हैविंग द फ्लूइड थ्रू ओरली, अगर ओरली लेने की कैपेसिटी में है, बहुत ज़्यादा अभी उसका वाटर लॉस नहीं हुआ है, इलेक्ट्रोलाइट वाटर फ्लूइड इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस नहीं हुआ है बॉडी में, तो हम क्या करेंगे, ओरली ही देंगे. बट अगर इनकेस ऐसा सिचुएशन है कि इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस इज नाउ इलेक्ट्रोलाइट इज इम्बैलेंस और डेफिशिएंसी हो रही है इलेक्ट्रोलाइट की बॉडी में, तो हम आईवी के थ्रू भी दे सकते हैं. ठीक है. तो जो भी हमने एंटी डायरियल ड्रग्स पढ़ा है, दे आर द ड्रग्स विच आर यूज्ड इन नॉन इन्फेक्टिव डायरिया. ठीक है. अगर डायरिया हो रहा है और उसका कॉज जो है वो कोई इन्फेक्शन नहीं है, तो हम ये सारे ड्रग्स देंगे, दैट इज ऑपियोइड देंगे, एंटी कॉलिनर्जिक, डाइफिनॉक्सिलेट, लोपिरेमाइड, ये सारे मेडिसिन इन केस ऑफ नॉन इन्फेक्टिव डायरिया में दिया जाता है. और इन्फेक्टिव डायरिया में फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू फाइंड आउट दी माइक्रोब्स विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डायरिया. मोस्ट ऑफ द केसेस में बैक्टीरियल इन्फेक्शन ही होता है, तो वी सजेस्ट एंटीबायोटिक्स. देखो, लोपेरामाइड में जो ड्रग नेम, जो जिस नाम से लोपेरामाइड का कॉम्पोजिशन अवेलेबल रहता है मार्केट में, वो है आइमोडियम, इमोसेट. ये सब ड्रग्स तो आप लोगों ने सुना होगा, इमोसेट है ना, बहुत फ्रिक्वेंटली यूज होने वाला मेडिसिन है ये. लोपोमाइड और डायफिनॉक्सिलेट के केस में लोमोटिल इस नाम से मार्केट में अवेलेबल होता है, लोमोफेन, एट्रोफिन सल्फ, इस नाम से, इन सारे नामों से ये मेडिसिन अवेलेबल रहते हैं मार्केट में. एंटी डायरियल ड्रग्स क्लियर है? कोई डाउट है इसमें? एंटी डायरियल ड्रग्स में कोई डाउट है स्टूडेंट्स, बीएससी सेकेंड ईयर्स? नो मैम. ओके. तो नाउ वी विल मूव टू सम अदर ड्रग्स विच आर यूज एज पेनक्रिएटिन. ओके. सो दिस इज अ प्रिपरेशन ऑफ पेनक्रिएटिक एंजाइम विच इज यूज इन पेशेंट हैविंग पेनक्रिएटिक इनसेफिशिएंसी ऑन पेनक्रिएटिक एंजाइम डेफिशिएंसी. ठीक है. ये जो पेनक्रिएटिन टर्म है विच इज यूज्ड फॉर अ ड्रग, ये हम किस चीज के लिए यूज करते हैं? अगर पेनक्रिएटिक एंजाइम की डेफिशिएंसी है बॉडी में, तो हम ये ड्रग प्रोवाइड करते हैं पेशेंट को. ओके. दिस इज अ प्रिपरेशन ऑफ पेनक्रिएटिक एंजाइम विच इज यूज इन पेशेंट हैविंग पेनक्रिएटिक इनसेफिशिएंसी और पेनक्रिएटिक एंजाइम डेफिशिएंसी. एग्जाम्पल, इन सिस्टिक फाइब्रोसिस. सिस्टिक फाइब्रोसिस के केसेस में भी क्या होता है कि पेनक्रियाटिक एंजाइम की डेफिशिएंसी होने लग जाती है. क्रोनिक पेनक्रेटाइटिस, पेनक्रियाटिस में इन्फ्लामेशन है, क्रोनिक इन्फ्लामेशन है, देन ऑल्सो और बहुत ड्यू टू क्रोनिक पेनक्रेटाइटिस, इफ द डॉक्टर है सजेस्टेड फॉर पेनक्रेक्टमी, तो भी हम पेनक्रियाटिक
पेनक्रिएटिन ड्रग का इंसर्शन देते हैं, इंसर्ट करते हैं पेशेंट को. ओके, पेनक्रियाटिक एंजाइम डेफिशिएंसी कॉजेस फेलियर टू डाइजेस्ट फैट, प्रोटीन, माल एब्जॉर्प्शन एंड लूज फैटीज टू. ओके, जैसे अगर पेनक्रियाटिक एंजाइम की डेफिशिएंसी हो गई अगर हमारे बॉडी में, तो उसकी वजह से क्या क्या होता है, देन वी कैन नॉट, वी वुड नॉट बी एबल टू डाइजेस्ट फैट्स. ओके, अगर पेनक्रियाटिक एंजाइम नहीं है, पेनक्रियाटिक जूस अच्छे से सेक्रेट नहीं हो रहा है, एंजाइम्स अच्छे से सेक्रेट नहीं हो रहे बॉडी में, तो फैट डाइजेशन नहीं होगा, प्रोटीन का एब्जॉर्प्शन अच्छे से नहीं होगा. ओके, प्रोटीन माल एब्जॉर्प्शन, बॉडी में आपके प्रोटीन नहीं होगा क्योंकि अच्छे से एब्जॉर्ब ही नहीं हो रहा है. और फैट डाइजेस्ट ना होने की वजह से जो फैट है, जो भी आप कंज्यूम करोगे, जो भी इंडिविजुअल लेगा, ठीक है, वो क्या होगा, वो डायरेक्टली उसी फॉर्म में, अनएब्जॉर्ब फॉर्म में स्टूल से पास आउट हो जाएगा. तो फैटी स्टूल, ऐसा स्टूल होगा जिसमें कि फैट का कंटेंट ज्यादा होगा, मतलब ऑयली है या म्यूकोसी काइंड ऑफ स्टूल. दिखने में म्यूकोसी काइंड ऑफ स्टूल दिखता है, या फिर फैटी काइंड ऑफ स्टूल, मतलब जो ऐसे लगेगा जैसे ऑयली है. ओके, मतलब ऑयल जैसा ले रहे हो वैसे ही निकल जाता है मोस्ट ऑफ द केस में. इसमें डोजेस कितना लेंगे, 2 to 8 ग्राम डेली, ओरली देंगे बिफोर मील. ठीक है, 2 से 8 ग्राम देना है ओरली डेली बिफोर मील, खाना खाने से पहले देना है. और हम डोज को कैसे एडजस्ट कर सकते हैं कि स्टूल में कितना फैट लॉस हो रहा है, उसको उसका परसेंटेज को मेजर करने करने के बाद हम डोज को एडजस्ट करेंगे. तो इसके लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, स्टूल एग्जामिनेशन की जरूरत है. ओके, आफ्टर स्टूल एग्जामिनेशन जब एक बार फिक्स हो जाएगा, पता चल जाएगा कि कितना परसेंटेज ऑफ फैट बॉडी में, जैसे अगर हम 100% फैट ले रहे, तो कितना परसेंट ऑफ फैट स्टूल में विदाउट कन्वर्टेड निकल जा रहा है, उसका पता लगेगा. और उसके बेसिस में डोज सेट करते हैं. ओके, सो दिस इज अबाउट पैनक्रिएटिन ड्रग. Now here are medicine which is termed as chino-deoxycholic acid. Chino-deoxycholic acid. I am spelling the term chino-deoxycholic. Chino-deoxycholic acid and यूरसो डीऑक्सीकॉलिक एसिड, URSODEOXYCHOLIC, यूरसो डीऑक्सीकॉलिक एसिड. तो बेसिकली ये जो एसिड होते हैं, दीज आर बाइल सॉल्ट. ठीक है, चीनो डीऑक्सीकॉलिक एसिड और यूरसो डीऑक्सीकॉलिक एसिड, दीज आर बेसिकली बाइल सॉल्ट. हमारा जो बाइल डक्ट है उसमें प्रेजेंट सॉल्ट होते हैं ये. ठीक है, इसका उसका मतलब, सॉल्ट बोलने का मतलब बेसिक कंपोनेंट है. ओके, ये बेसिकली क्या करता है, दिस व्हिच रिड्यूसेस द कंसंट्रेशन ऑफ कोलेस्ट्रॉल इन बाइल एंड मेक इट मोर सॉल्युबल. ये जो हमारे बाइल बाइल में ना जो कोलेस्ट्रॉल का लेवल है उसको क्या कर देता है, उसका कंसंट्रेशन को रिड्यूस कर देता है और उसको मोर, जो बाइल जूस है उसको मोर सॉल्युबल बना देता है. ठीक है, अगर फैट है किसी चीज में तो वो इजीली सॉल्युबल नहीं होता है वाटर के साथ में, राइट. अगर फैट का कंटेंट कम है तो क्या होगा, इजीली सॉल्युबल होगा वाटर के साथ में, तो हमारी बॉडी में इजीली
सॉल्युबल होगा वो, ठीक है, तो ये इजी सॉल्युबल बना देता है। कैसे करता है, उसके लिए इट रिड्यूसेस द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ कोलेस्ट्रॉल इन बाइल, बाइल का कोलेस्ट्रॉल लेवल को या कॉन्सेंट्रेशन को रिड्यूस करके ये इन सॉल्ट को मोर सॉल्युबल बना देता है इन बाइल। और ये बेसिकली किस्म, दीज कैन बी यूज टू डिजोल्व कोलेस्ट्रॉल कंटेनिंग गॉल स्टोन्स। ओके, ये किसके लिए यूज हो सकता है, ये जो मेडिसिन है ये बेसिकली अगर गॉल ब्लैडर में आप किसी के आप स्टोन हो गया, सुनते ना हम, बहुत कॉमन टर्म है, बहुत कॉमन कंडीशन भी है, बहुत इजीली सुनने को मिल जाता है कि गॉल ब्लैडर में और यू कैन से गॉल ब्लैडर में स्टोन फॉर्म हो गया है, उसको डिजॉल्व करने के लिए चिनोडिऑक्सीकॉलिक एसिड एंड यूरसोडिऑक्सीकॉलिक एसिड इज बिन यूज्ड। ये दोनों सॉल्ट का यूज होता है, अगर स्टोन फॉर्म हो चुका है, गॉल स्टोन फॉर्म हो चुका है तो उसको डिजॉल्व करने के लिए। ओके, डोज कितना देते हैं, 10 to 15 mg पर केजी डेली, 10 से 15 mg पर केजी देंगे बॉडी वेट के अकॉर्डिंग, ठीक है। 1 kg का मतलब 1 kg का तो क्या होगा, 10 kg का अगर कोई पर्सन है तो उसको कितना देंगे हम, 100 to 1500, नो सॉरी 100 to 150 mg, तो पर केजी 1 kg का है तो उसके लिए कितना देंगे, 10 to 15 mg डेली देना है, ओरली देना है। और ये जो देना है ना, ये जो डोज है वो डिवाइडेड डोज होना चाहिए, जितना मतलब आप एक बार कैलकुलेट कर लोगे, सपोज करो जो आपके पास पेशेंट आया उसका वेट कितना है, 50 kg है, ठीक है, 50 kg से आपने कर दिया, यानी कि आप कितना दोगे उसको, 500 से लेकर के 750 mg तक देंगे, 500 mg से 750 mg तक देंगे उसको हम डेली डेली। पर ये जो 500 से 750 mg है ना, उसको डिवाइडेड डोज करना है, यानी कि आप सुबह अगर सबसे 500 आपने डिसाइड किया कि हम 500 देंगे, तो सुबह अगर आपने 150 या 200 mg दिया है, तो दिन में भी आप 200 mg दोगे और रात में आप 100 mg दोगे, तो इस तरह से आपने कुछ ऐसे एडजस्ट करके अपने डोज को डिवाइड करना है। और मोस्टली जो टाइम लग जाता है स्टोन को डिजॉल्व होने में वो है 6 to 14 months, 6 से लेकर के 14 months तक का टाइम लग जाता है जो भी स्टोन होता है उसको डिजॉल्व होने में। ओके, नाउ हियर इज वन अनदर ड्रग्स, एक और ड्रग है वो है सिसेप्राइड, सिसेप्राइड CISAPRIDE। ओके, तो ये जो सिसेप्राइड मेडिसिन है वो कौन से कंडीशन में देते हैं, इसका जो बेसिक जो एक्शन है वो क्या है, मोड ऑफ एक्शन, ये एबनॉर्मल मोटिलिटी थ्रू आउट द जीआई ट्रैक को करेक्ट करता है, ठीक है, अगर थ्रू आउट द जीआई ट्रैक अगर एबनॉर्मल मोटिलिटी है, पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट नॉर्मल नहीं है तो इस मेडिसिन का यूज होता है। इन केस ऑफ डिस्पेप्सिया, एपिगैस्ट्रिक पेन है, ब्लोटिंग है, हार्ट बर्न है,
रिफ्लेक्स है, जीईआरडी है मतलब इम्पेयर्ड गैस्ट्रिक एम्प्टिंग है, ओके, एनोरेक्सिया है, क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन है, उन सब केस में देते हैं। डिस्पेप्सिया मतलब क्या हो गया, में क्या होता है कि पेन होगा, ठीक है, अपर एब्डोमेन में परसिस्टेंट पेन रहेगा, अपर एब्डोमेन में, जो एब्डोमेन का अपर वाला रीजन है जस्ट बिलो द चेस्ट, उस रीजन में कंसिस्टेंट पेन रहता है। और मोस्टली ये जो पेन दिखता है वो जीईआरडी गैस्ट्रिक रिफ्लेक्स है ना, गैस्ट्रो इसोफिजियल रिफ्लेक्सेस या रिफ्लेक्स, ऐसे इस डिजीज कंडीशन में देखने को मिलता है, ठीक है। तो जो थ्रू आउट द जीआई सिस्टम का जो मूवमेंट है, मोटिलिटी जो डिस्टर्ब हो जाता है, या फिर आप बोल सकते हो पेरिस्टेल्सिस मूवमेंट का जो मूवमेंट है वो डिस्टर्ब हो जाता है, तो हम कौन सा देते हैं मेडिसिन, सिसेप्राइड, ओके। तो कंडीशन कौन कौन सा है, डिस्पेप्सिया, एपिगैस्ट्रिक पेन में दे रहे हैं हम, ब्लॉटिंग में, हार्ट बर्न, रिफ्लेक्सेस, इम्पेयर्ड गैस्ट्रिक एम्प्टिंग में दे रहे हैं, एनोरेक्सिया है, क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन है पेशेंट को, तब दे रहे हैं। डोज कितना देते हैं, 100 mg 3 times daily ओरली, 100 mg 3 times daily ओरली, 100 mg देना है, सॉरी 10 mg देना है, 3 time देना है ओरली, ओके, 3 times a day ओरली, 10 mg 3 times a day ओरली। तो जो ये सिसेप्राइड मेडिसिन है ना, वो मार्केट में सीजा नाम से मिलता है, सीजेपिड नाम से मिलता है, न्यूप्राइड नाम से मिलता है, ओके, सीजा, सीजेपराइड, सिसेपिड, न्यूप्राइड, पल्सेट, मोटिलेक्स, इन सारे ब्रांड नेम से आपको मार्केट में ये मेडिसिन अवेलेबल है। तो दिस इज अबाउट एंटी डायरियल मेडिकेशन, क्रिएटिन, चिनो डिऑक्सिकॉलिक एसिड, यूरसो डिऑक्सीक्लोरिक कॉरिक एसिड, हमने कितना कंप्लीट कर दिया अभी तक, हमारा हो गया है एमेटिक्स एंड एंटी एमेटिक्स, देन हो गया है एंटासिड्स, है ना, एंटासिड्स हो गया सारा कंप्लीटेड, ड्रग्स यूज्ड इन कॉन्स्टिपेशन, ड्रग्स यूज्ड इन डायरिया, अदर ड्रग्स दैट इज प्रैक्टिन एक्सेट्रा, तो चलो अभी आज के लिए इतना है, बट आस्क मी इफ यू हैव एनी डाउट, अगर कोई डाउट है तो मुझसे पूछो अभी। क्लास अगर कोई डाउट है तो पूछो, आस्क मी।
सेकेंड ईयर्स, कोई डाउट है तुम लोगों को? Okay, then that's it for today's class.